कलयुग है पार्थ। यहाँ सच्चे को धोखा और झूठे को मौका मिलता है। सच सीधा होता है इसलिए ठोकर खा जाता है, और झूठ चालाक होता है इसलिए आगे निकल जाता है। पर वक्त सब देख रहा है। आज जो शोर में जीत रहा है कल वही खामोशी में हार जाएगा। इसलिए सच छोड़ना मत, भले ही रास्ता लंबा हो पार्थ, क्योंकि अंत में इज्जत सिर्फ सच्चाई की सलामत रहती है।